सखी, क्या तुम भी साल भर के मसाले एक साथ हो बनाती? हाँ, पर हमेशा खराब होने की, जाला लगने की समस्या है सताती। अब खत्म होगी समस्या सारी, अगर ये बात मानोगी हमारी। एयर टाइट बॉक्स में भरो सारे मसाले और छोटे बॉक्स में निकालो मसाले डेली यूज़ के सारे। स्पून ना रखो कभी मसाले के डिब्बे में, तभी बचेंगे मसाले नमी, कीड़े लगने और जाले लगने से। अरे वाह, ये तो कमाल का है सुझाव। आज से ही अपनाते हैं। चलो आओ, चलो आओ।